प्यार से कहना धन निरंकार जी। सभी मेरे साथियों को नमस्कार, प्रणाम। ये हाल है धार्मिक वीडियो के। देखिए इस यूट्यूब में कितने व्यू आए हैं, 5, 10, 11। ये हाल है धर्म का। इससे ये पता लगता है कि धार्मिक आस्था हम लोगों के अंदर कितनी रह गई है। कितना प्रयास करते हैं। पैसा ही मेरा ध्येय नहीं है भाई, पैसा कमाना ही मेरा ध्येय है।